डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मुजफ्फरगढ़ कैप्टन रिटायर्ड तारिक विलायत की हिदायत पर अमल करते हुए डीएसपी कोटद्दू मसूद जावेद की जर निगरानी एसएचओ पुलिस थाना सिटी कोटद्दू गुलाम मुश्तबा ने कार्रवाई करते हुए मोहम्मद यूसुफ मोहम्मद नादिर मोटरसाइकिल चोर गैंग से एक पट्टा रिक्शा समेत 8 मोटरसाइकिल मालियती 5,05,000 रुपए बरामद करते हुए असल मालकान के हवाले किए। इस मौके पर डीएसपी कोटद्दू मसूद जावेद का कहना था कि पुलिस मोटरसाइकिल चोर गैंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखेगी। मुजफ्फरगढ़ पुलिस बर वक्त इंसाफ की फराहमी, शहरियों की जान माल की हिफाजत और अमन अमान के क़याम के लिए दिन रात कोशां है।